बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी सिर्फ एक आवाज़ नहीं, ये रातों की नींद भी छीन लेती है, नमाज में खुशू ख़त्म कर देती है और इंसान को बेबस कर देती है। लेकिन खुशखबरी ये है कि खांसी की शिफा कुरान और सुन्नत में मौजूद है। इस्लाम हमें ये सिखाता है कि बीमारी हो या सेहत, हर हाल में अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए। खांसी एक आम बीमारी है, लेकिन अगर इसको नज़रअंदाज किया जाए तो सीने, फेफड़ों और दिल तक ये असर डालती है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी, या अल्लाह वइज़ा मरिदतु फहुव यशफीन, और अर्ज की, या अल्लाह जब मैं बीमार होता हूँ तो वही यानी अल्लाह मुझे शिफा देता है। याद रखे, दुआ करना सुन्नत है और इसी तरह दवा का इस्तेमाल करना भी सुन्नत है, मगर शिफा अल्लाह ताला देता है। खांसी की असल वजह क्या है? अतिबा के मुताबिक खांसी की बड़ी वजूहात ये हैं कि बलगम की ज़्यादती हो जाती है, इस वजह से खांसी होती है, सर्दी हो जाती है, नज़ला हो जाता है, ज़ुकाम हो जाता है, इस वजह से खांसी आ जाती है, या मैदे की खराबी की वजह से खांसी हो जाती है। कमज़ोर कुव्वत मुदाफ़ा, इसीलिए खांसी का इलाज सिर्फ शरबत नहीं बल्कि जिस्म और रूह दोनों का इलाज है। कुरान हमें बताता है इसकी शिफा कैसे की जाए। शहद के बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, फीही शिफाउल लिन्नास, शहद में लोगों के लिए शिफा है। मुजर्रब नुस्खा यह है कि एक चम्मच खालिस शहद इसको ले, नीम गर्म पानी या दूध के साथ इसको मिक्स कर लें, सुबह व रात इसको इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह खांसी ख़त्म हो जाएगी। ये नुस्खा गले की खराश ख़त्म करेगा, खुश्क और बलगमी की खांसी को दोनों में ये मुफीद है। इसी तरह कलवंजी ये नबवी इलाज है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़इन्ना फ़ीहा शिफ़ाउम मिन कुल्लि दाइन इल्ला साम, फरमाया कि कलवंजी में हर बीमारी की शिफा है सिवाय मौत के। इसको इस्तेमाल कैसे किया जाए? आधा चम्मच कलवंजी ले, एक चम्मच शहद के साथ इसको इस्तेमाल करें। फायदा क्या होगा? बलगम साफ होगी, सीना खुलता है इससे, और इसी तरह पुरानी खांसी में ये फायदा देता है। इसी तरह अदरक और सौंफ भी ये कुदरती इलाज है। अतिबा कहते हैं कि अदरक बलगम को पिघलाती है, सौंफ सीने को नरम करता है। अदरक प्लस सौंफ प्लस थोड़ा सा शहद मिक्स करके ये कावा बना ले, दिन में एक बार इसको आप पिए, इंशाल्लाह आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। इसी तरह गर्म पानी और गरारे करें। गर्म पानी लें और उसमें मिक्स करें नमक, तो दिन में 2 से 3 बार इसके गरारे करें तो इंशाल्लाह इससे भी ये ख़त्म हो जाएगी। तरीकाकार क्या है कि गले की सोजिश कम करता है और खांसी को कंट्रोल करता है। इसको ये इस्तेमाल करें आप दिन में 2 से 3 बार। दुआ मोमिन का हथियार है। सूरतुल फातिहा, आयतुल कुर्सी, दुरूद शरीफ, ये पढ़कर आप सीने पर हाथ रखें और पूरे यकीन के साथ इसको पढ़ें तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको शिफा दे देगा। शहद कुरानी शिफा है, कलवंजी नबवी दवा है, अदरक और सौंफ अतिबा का नुस्खा है, दुआ मोमिन का सहारा है। जब ये सारी चीज़ें मिल जाएं, जब ईमान, सुन्नत और कुदरत इकट्ठे हो जाएं तो हमारी बीमारी भी ठहर नहीं सकती। अल्लाह ही शिफा देने वाला है, वही शिफा देता है। अल्लाह हमारी खांसी, नज़ला, बलगम और हर ज़ाहिर व बातिन बीमारी को अपनी रहमत से ख़त्म फरमाए और हमें कामिल सेहत अता फरमाए और हमें शुक्रगुजार बंदा बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन।